सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छे अच्छे नामों से पुकारा करते थे, जिससे बच्चा खुश हो। हम तो नाम बिगाड़ के बोलते हैं, नाम अच्छा बोलना चाहिए जिससे बच्चे को खुशी होती है। सैयदना अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का भाई, उसके पास एक छोटी सी चिड़िया होती, वो खेलते रहते, तो जब भी वो आते कहते या अबा उमैर मा फअल नुगैर, ए अबू उमैर और तेरे मामूला और चिड़िया का क्या बना। एक दिन बेचारी मर गई तो हम से बैठे थे कि मेरा तो परिंदा जो है वो फौत हो गया है। अल्लाह के रसूल ने दिलजोई करने के लिए इसको फरमाया कि बताओ तेरा वो परिंदा कहाँ है। उसने कहा जी वो अल्लाह के पास चला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जो पहले खामिद से बेटी थी, इसका नाम ज़ैनब था, जब भी आते ये नहीं समझते थे कि ये मेरी नहीं है, मेरी बीवी की बेटी है, इससे मोहब्बत कैसे करे जैसे दुनिया कहती है। घर दाखिल होते ही कहते या ज़ुवैने, लाड और प्यार से उसे बुलाते और उसको आपकी शफ़िया करते। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छे नामों से बुलाते, नाम बिगाड़ के ना बोले बल्कि नाम अच्छा बताएं। और आपको एक राज की बात बता दूं मेरे भाई, दुआ कभी न देना, दुआ दिया करें। हो सकता है किसी वक्त भी वो दुआ की कबूलियत का वक्त हो तो फौरन कबूल हो जाए। ये मत कहें कि ये तो है ही बहुत बुरा, वो बुरा बनेगा। जब आप ये कहोगे उसको ये फितरत है, फितरत, दुनिया का कोई ऐसा इंसान नहीं है, कोई एक्सेप्शन केस नहीं आपको नजर आएगा जिसको अपनी तारीफ पसंद। कुछ कंट्रोल कर लेते हैं, दीन पड़ा है, लेकिन पसंद आना ये फितरत है। आप बच्चे की तारीफ करें। अगर आप कहें कि इस जैसा तो बुरा है ही कोई नहीं, ये आपकी ज्यादती होगी। आप ये कहो कि बड़ा अच्छा है, आइंदा नहीं करें। उसके जज्बात को अच्छाई पे इस्तेमाल करें, कंट्रोल करें और उसके सोच के धारे और उसकी बात अपने हाथ में ले।